माँ क्या हुआ, तुम क्यों रो रही हो? बेटा, हाथों से बर्तन धो धोकर मेरे हाथ घिस गए। तू मेरे लिए एक डिशवॉशर ले आ। ठीक है माँ, मैं लेकर आता हूँ। मैं अपनी माँ का बहुत कहना मानता हूँ। क्या तुम लोग भी मानते हो? अगर मानते हो तो कमेंट में यस लिखो, नहीं मानते हो तो कमेंट में नो लिखो। दोस्तों, तुम भी अगर अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो लाइक सब्सक्राइब करो और कहाँ जा रहा है? रुको यहीं। तू हट जा मेरे रास्ते से, वरना तेरे साथ अच्छा नहीं होगा। ये लो बर्तन धोने की मशीन, अब तुम्हारे हाथ नहीं घिसेंगे। अरे, तू तो मेरा बड़ा होनहार बेटा है। तेरे लिए